जी अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी दोस्तों, कैसी तबीयत है? सारे ठीक हो माशाल्लाह। है मैं इंजन लिया जी खान आटो तो, बहुत नवा इंजन है, बहुत प्यारा इंजन है। और इंजन ना भी सब तो प्यारी चीज़ है कि याद भाई बड़े प्यारे ने, सच बोलते रहे, हमेशा झूठ नहीं बोलते। बिलाल भाई इस तो भी अच्छे ने और बहुत आला इंजन ने दिता है और माशाल्लाह बहुत दाना इंजन निकलिया है, बिल्कुल ज़बरदस्त। तो जिन्हें भी इंजन लेना है ये खान आटो ते आओ, इंशाल्लाह तुहानू एक तो वध के एक अच्छी चीज़ मिलेगी। ठीक है जी बिलाल भाई, बहुत शुक्रिया।